हेलो, नमस्ते इंडियंस। आप सबका स्वागत है हमारे चैनल में। अपना चैनल का नाम तो आप सबको पता ही है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। आज हम आप सबके साथ एक होम रेमेडी शेयर करने वाले हैं जिसका नाम है नींबू की कटोरी। तो प्लीज़ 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 लास्ट तक बने रहिए और ये बहुत हेल्प करेगा आप लोग को। सच्ची बता रही हूँ, बहुत हेल्प करेगा। 100%, 99%, ठीक है। ये आप लोग को बहुत हेल्प करने वाला है, तो प्लीज़ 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 बने रहिए। और चलिए शुरू करते हैं। तो हम लोग को सबसे पहला इंग्रेडिएंट्स चाहिए, वो है नींबू, ठीक है। इस नींबू से हम लोग नींबू की कटोरी बनाएंगे आज। तो इसके लिए हम लोग को क्या क्या चाहिए, चलिए देखते हैं। तो इसके लिए चाहिए हम लोग को एक नींबू या दो भी ले सकते हैं, आपको जितना आप फैमिली मेम्बर हैं उतने के हिसाब से आप ले सकते हैं। और उसके बाद हमको चाहिए नमक और हल्दी, बस इतना ही, और कुछ भी नहीं चाहिए, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। चलिए, तो इंग्रेडिएंट्स आप लोग देख लिए क्या क्या लगेगा, तो शुरू करते हैं। ओ चपाची, तो अब इसको कट कर लेते हैं। तो आज हम लोग क्या बनाने वाले हैं, आज हम लोग बनाने वाले हैं नींबू की कटोरी। तो इस तरह से इसको तैयार कर लेना है, ठीक है। इस तरह से ऊपर नमक और हल्दी को डाल देंगे, ठीक है। ये रेडी हो चुके हैं, मतलब इस पे नमक और नींबू डल चुका है, ये रेडी हो चुका है। अब ये जाएगा पकने के, ठीक है। तो चलिए इसको पकाते हैं, चलिए मेरे साथ। तो इसको इस तरह से पका लेना है, ठीक है। इस तरह से जब ये पक जाए, अब ये खाने के लिए तैयार हो चुका है। तो चलिए खाते हैं अब इसको। तो ये कटोरी, नींबू की कटोरी बनके तैयार है। तो चलें खाया जाए इसको, मज़ा लेते हैं। आप भी लीजिए मेरे साथ। तो इसको इस तरह से ये पक गया है, ठीक है। तो चलिए इसको खाते हैं। ये बहुत ज़्यादा मैं इसकी कहानी बता, मैं बचपन में जब भी बीमार पड़ती थी, मतलब या सर्दी हो खांसी हो, तो पापा मुझे ये बना के देते थे, ठीक है। दवाई तो बाद में, पहले ये दवाई जो होगा देखा जाएगा, वो कुछ पूछते नहीं थे, कुछ भी नहीं, सबसे पहले ये बना के देते थे। और ट्रस्ट में ये बहुत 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 फ़ायदा करता है। आप एक बार टेस्ट करके देखिए। टेस्ट में भी ठीक है, बच्चा जो है वो भी खा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, और बड़े तो खा ही सकते हैं। इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा भी नहीं और बुरा भी नहीं है, ठीक है, खा सकते हैं। और ये जो है और इसका फ़ायदा बहुत है। खांसी, बुखार, या फिर आपका टेस्ट, जब भी बुखार होता है तो टेस्ट बहुत गड़बड़ लगता है, तो उस समय ये बहुत फ़ायदा करता है। आप खाइए, आपका खांसी गायब हो जाएगा।
आप इसको खा के देखिए, सच बताइएगा। आप वापस हमको कमेंट करके बताइएगा कि सच में ऐसा हुआ है। अब खाने के बाद आपका खांसी छूमंतर गायब, ये चला जाएगा, ढूंढिएगा आप उसको, ठीक है, कि कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया। तो प्लीज़ ट्राई कीजिए आप लोग, बहुत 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 अच्छा है ये। तो मैं इसको खा लेती हूँ तब तक फिनिश करके। चलिए। तो इसको पूरी तरह फिनिश कर दी मैं, ये ख़त्म हो चुका है। तो इसी तरह से आपको भी ख़त्म करना है, ठीक है। और इसका बेनिफिट्स मैं आपको बताऊं तो ये बुखार, सर्दी, खांसी कुछ भी है आपको, तो कफ हो गया है, तो इसको लेने के बाद आपका कफ, बुखार, सर्दी कहाँ गायब होगा आपको पता ही नहीं, आपको ढूंढना पड़ेगा ऐसे कि कहाँ गया, ठीक है। तो ये बहुत लाभकारी है, प्लीज़ इसको ट्राई कीजिए आप लोग, प्लीज़ ट्राई कीजिए। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि ये बहुत अच्छा है। और इसका नुकसान इसका, अगर आपको नींबू से एलर्जी नहीं है, अगर आपको नमक से एलर्जी नहीं है, अगर आपको हल्दी से एलर्जी नहीं है, तो इसका नुकसान कुछ भी नहीं है, ज़ीरो, ठीक है, कुछ भी नुकसान नहीं है। तो इसको आप ले सकते हैं, अगर नींबू, नमक या हल्दी, ये 3 चीज़ से आपको एलर्जी नहीं है तो आप इसको ले सकते हैं, बिना डरे आप इसको खाइए। इसी तरह से पका के मैं प्रोसेस बता ही चुकी हूँ पूरा, ठीक है। और प्लीज़ आप सब हमको कमेंट में बताइए कि आपको कैसा लगा, और ये बहुत फ़ायदा करेगा आप लोग को। और आप लोग कमेंट में आके बताइएगा हमको कि सच में ये बहुत फ़ायदेमंद है, तो उसको ट्राई कीजिए। चलिए अब हम चलते हैं। अगर ये वीडियो आपको ज़रा भी अच्छा लगा है या फिर बेनिफिशियल लगा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कर दीजिए, और कमेंट सेक्शन में कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिए। हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा।